तो गाइस टायर देखने आए थे, ये टायर पसंद है। ये है 120/90 और मेरा मतलब कितना है, मेरा है 120/70। तो देखते हैं क्या होता है, साथ में नब्बू नब्बू साहब। तो गाइस ये तो अभी नब्बू साहब कर रहे हैं बात रेट उट की। 2900 का है, 2900 का टायर। तो की बाई चेक कर, ये तो नहीं है ना, नहीं ये सीएट है ये ना, तो नहीं होगा, ये दोनों टीवीएस है। पर ये नहीं, ये तो ये सही लग रहा है थोड़ा, ये सही है ना। ये वाला डालो, कितना दोगे लास्ट ढंग से लगा दो यार भाई। ऐसे 2980 मेरा रेट है, 2900 फाइनल किया है। बाकी लेबर इसमें इंक्लूड कर दूँ, 50 रुपये लड़का देता हूँ मैं, कर दूँगा 2900 रुपये भी फिटिंग कंप्लीट करा बस। देख लो थोड़ा अमीर होते हैं सामने आपके। हाँ मेरे को पता है यार, मैं तो मैं जानता हूँ। अब भाई के पास से आते हैं हर काम पर। कर लो, देख अपने ऐसे रेट की भी मेरी गारंटी है, कोई ऐसी बात नहीं। और एक सीएट का मॉडल है, सबसे टॉप मॉडल है। देख लो अपने साथ में डाल दो लड़का, आपको पता ही है। सो गाइस ये टायर का फाइल, चलो 2 मिनट आ रहा है, मैं अभी करवाता हूँ। ठीक है ये तू पहले है ना। हाँ चल भी तो हमारे हिसाब से चले गए टायर चेंज। सो गाइस यार ये चेक करो यार, टायर का बुरा हाल है भाई, ये चेक करना भाई, चेक ये देखो। तो इसका पता क्या हो गया, एक साइड से ये फूल गया है और एक साइड से बैठा है, जैसे फूल है एक साइड से बैठा है, वो सीन हो गया इस टायर का। मत स्लिप पर जा मारता है ये। चलो आज जो अब टायर चाहिए, मैं थोड़ा मैं मोटर डलवाना देना यार, यार लुक भी अच्छी लगती है, ये थोड़ा पतला है। तो सो गाइस बहुत बुरा हाल है, गर्मी से यहाँ बहुत गर्मी हो गई भाई, क्या करें। अब देखो मेरी बाइक का नंबर है, मैं टायर चेंज नहीं हुआ अभी तक, मतलब 1 घंटा तो हो गया बैठे बैठे। 2 बजे ड्यूटी भी है और 12:30 तो हो गए हैं। चलो देखते हैं क्या होता है। गाइस ये खड़ी है जानी, इसके लिए आज नया टायर डल रहा है भाई। यहाँ भी ब्लैक स्प्रे कराना पड़ेगी मेरे को, क्योंकि यार इसका रंग देखो यार फेड हो गया सारा ही, इसका कुछ ना कुछ कराना पड़ेगा। देखो टेपिंग करा दूँ मैं यहाँ पे पूरी ब्लैक, देखता हूँ क्या होता है, कैसे कराता हूँ इसको यार। इसका रंग चला गया, बेकार लग रहा है, फेड हो गया सारा ही। फाइनली भाई आ चुके हैं, तो तो गाइस ये नया टायर और ये पुरानी की हालत देखो कैसी होगी, ख़त्म बैठा पूरा ही। कोई छेद पड़ गए इसमें, एक ये पड़ा है और 2-3 पीछे आगे पीछे पड़े हैं इसके। ओ भाई अब गर्मी आ गई तब चिड़चिड़ापन। हाँ ऊपर से यहाँ भी भाई में क्या कर रहा है ऊपर देखो, अपन जान कैसे रही। तो गाइस देखो पुराने यहाँ टायर से क्या बुरा हाल हो रहा है। साले फेफड़े खराब हो जाएंगे। तो गाइस देखो यार निकल के टायर साले, टायर तो ख़त्म ही हो गया भाई पूरा ही। बंदे बोले इसको डाल के एवरेज कम हो जाएगी, चलो कोई बात नहीं, एवरेज तो हो जाएगा कम, कोई बात नहीं, पर लुक अच्छा नहीं हो रहा है फिट रिम पे। अब देखना वो कैसे आती है फाइनली।
सो गाइस ऐसे आ रहा है फाइनली, तो वो पतला हो गया है। अच्छा फुल की ओर से हाँ अगला भी निकला हूँ चेंज अभी तो देख रहा है, अगला खत्म ही है। तो फाइनली लुक देखो खतरनाक। लगा दे। बढ़िया हो गया भाई अपना जा रहा गेट टेस्ट ड्राइव करने जा रहा भाई, टेस्ट ड्राइव। तो भाई देखो भाई टेस्ट ड्राइविंग करने जा रहा है। टायर तो अच्छा लग रहा है। तो भाई चेक करो यार कितनी खतरनाक लुक आ रही है यार, खतरनाक लुक आ रही गाइस, कितनी खतरनाक लुक आ रही है भाई टायर की। नया टायर दलवा के भाई बाइक की लुक की चेंज होगी। चेक करो यार खतरनाक का लुक आ रही है।